साला तुमको 50 बार रोके हैं कि चोरी करते समय बीड़ी मत पियो। साला तुम्हारे खांसी के चक्कर में कहीं पिटा जाएंगे। अगर खांसी की वजह से फंसाते हैं तो खांसी के दम पर बचाते हैं। बात तो सही है। तो बेटा अपने खांसी का सही इस्तेमाल करते हुए किसी ऐसे घर में ले चलो जहाँ बहुत सारा माल मिले। साला आज बिना चोरी के वापस घर नहीं जाएंगे। तो चले बॉस। अबे साले। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी अरे बेटा दौड़िया, घर में चोर आ गए हैं। अबे साले कम से कम आदमी देख के लैंडिंग करा कर, साले लाकर फंसा दिया इधर। रुको मैं कुछ करता हूँ। अबे बहुत तगड़ा बात दिया बे, बुढ़ा तो गायब ही हो गया।